अस्सलाम वालेकुम। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये 2017 मॉडल होंडाई सोनाटा है। इसके कस्टमर ने ये सारा काम करवाया है, लेकिन गाड़ी के अंदर मिसिंग नहीं जा रही और रेस नहीं पूरी पकड़ रही। इवन कि ये टोटल भी साफ़ करवाई है, सब कुछ करवाया है, कंपनी से होकर आ रही गाड़ी। तो इसका हम ये पंप खोलेंगे, पीछे सीट उठाएंगे, इसके नीचे पंप है, ये पंप खोलेंगे और इस पंप को चेंज करेंगे। जी, ये मैंने पंप खोल लिया इसका। जैसे मैंने पंप खोला, ये थोड़ा गर्म था, तो अभी हम इसको पंप को चेंज करके देखेंगे कि गाड़ी की क्या कंडीशन है, आरपीएम स्टेबल है कि नहीं है। ये चेंज करने के बाद आपको दिखाएंगे। जी, हमने चेंज कर लिया, ये आप देख सकते हैं। ये गाड़ी मैं स्टार्ट करूँगा, ये देखें, आरपीएम वगैरह हर चीज़ इसकी स्टेबल है, ना चेकिंग है कि लाइट है, ना कुछ भी नहीं है। तो आगे कोई ऐसा मसला हो, आप ये देखें, रेस भी देख रहा हूँ, कोई मसला नहीं, कोई मिसिंग नहीं है। जब भी ऐसे कोई मसला हो, सबसे पहले आपने अपना फ्यूल पम्प चेक करना है और उसके बाद इंजेक्टर और कोयल चेक करनी है, ठीक है। कंप्यूटर लगवा लें, वो सबसे बेहतर है। स्कैनर लगवा के चेक करवा लें, क्योंकि मसला तो नहीं है, लेकिन इस पंप का कोड नहीं आता होता। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपके काम आएगी। लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया।